अस्सलाम वालेकुम। आपका चाचा फौजी एक और वीडियो टोटकी के साथ हाजिर है। आज क्या मौजू है और क्या करना है, मैं आपको एक अच्छी टोटके के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इलाज है काली खांसी का। जो काली खांसी इंसान को कब्र में ले जाती है, और इंशाअल्लाह ताला आपको लम्हा बा लम्हा बताएंगे, चीज़ों का नाम बताएंगे, और इंशाअल्लाह ताला आपको काली खांसी का मुकम्मल इलाज, अगर और किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो गरीब चाचा फौजी हाजिर है। सबसे पहले काली खांसी का इलाज क्या है? ये जवैन है, ये जवैन है और ये नमक है। घर में बैठकर आप ये काम कर सकते हैं, किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। ये तीसरा शहद है। अभी आपने देखना है कि मैं क्या करता हूँ। सबसे पहले ये नमक इतना बहुत है। इस नमक का नाम रोड़ी वाला नमक, असल एक नंबर ते देसी नमक, और कोई इस्तेमाल नहीं करना। इसको ये आपके फ़ायदे का खांसी का इलाज मैं आपको सब कुछ बता रहा हूँ। अगर आप नहीं कर सकते तो आप चाचे फौजी के साथ कनेक्ट करें। आपको घर बैठे हर बीमारी की इंशाअल्लाह ताला इलाज मुहैया है। चाचा फौजी आपकी खिदमत में हाजिर है 24 घंटे। ये देख रहे हो, यह ज़्यादा है। ये नमक मैंने पीस लिया है। ये जमैन की एक ही चम्मच नमक में डालें, थोड़ा सा और डाल लें। ये इसको जवैन को नमक में बिल्कुल बारीक कर लेना है। ये पहले नमक डाला है और जवैन डाली है और इसको रगड़ रहे हूँ। बकाया ये शहद है, जिसको माखी बोलते हैं, शहद। ये शहद भी काम आएगा। तीसरी मर्तबा आप मेरी वीडियो टोटका देखते रहना। मैं आपको मुकम्मल इसकी तरतीब बताऊंगा कि इसको कैसे लेना है, इस्तेमाल कैसे करना है। और इंशाअल्लाह ताला आप भाइयों और दोस्तों के पास 24 घंटे हाजिर हूँ। किसी के पास मत जाओ, हर बीमारी का इलाज चाचे के पास मुकम्मल है। अगर कोई दिक्कत आती है, तकलीफ़ होती है, टाइम नहीं मिलता, तो चाचे फौजी के साथ कनेक्ट करें और घर बैठे आपको हर बीमारी का इलाज मिलेगा। शुक्रिया। आप देख सकते हैं कि ये पाउडर बन गया है। इसको ये मुकम्मल रगड़ चुका है और बारीक हो गया है। और इसको क्या करना है, इसको अगली कार्रवाई क्या करनी है, देखते रहना। इसको एक बर्तन से निकाल रहे हूँ। आपने देखना है कि ये बर्तन में एक घर में आप बनाकर काली खांसी का इलाज हो जाएगा, खुश्क खांसी का इलाज हो जाएगा, और आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आप मेरी अच्छी तरह वीडियो देखते रहना, घर में बनाना। और अगर
आपको कोई दिक्कत आती है तो इंशाअल्लाह ताला रब्ता करें और आपको बैठे बिठाया दवाई मिलेगी। ये है शहद। ये शहद में इसको डालेंगे, ये शहद में डाल रहे हूँ, आपने देखते रहना। ये काली खांसी का इलाज। ये क्या बन गया, ये देख सकते हो। इसको क्या करना है, इस्तेमाल का तरीका बताएंगे। इसको ज़रा मिक्स कर लीजिए। ये सामने देखो, ये आप देख सकते हैं इसको। ये हमारा शफू बन चुका है और इसमें आपको 5वीं मरतबा बता रहे हूँ कि जवैन, 1 चम्मच जवैन, ये चम्मच आप देख सकते हैं, ये चम्मच देख सकते हैं, 1 चम्मच जवैन, थोड़ा सा नमक और शहद, इनको रगड़ लेना है, शहद में मिक्स कर लेना। ये बन जाएगी ऐ चीज़, ठीक है। अगला हल इसका क्या है, इसको इस्तेमाल कैसे करना है। आपको कोई चीज़ लुकानी नहीं है, आप घर में बैठ के बनाएं। हमें यही चीज़ दोबारा इसमें नहीं डालेंगे। ये है काली खांसी का इलाज। आपको समझ आ गई होगी। अगर मेरी ज़रूरत होवे चाचे फौजी की, मैं हर टाइम आपकी खिदमत में हाजिर। ये काली खांसी का इलाज आपको मुकम्मल बता दिया है। अगर कोई भी खांसी हो तो वो चीज़ घर में बनाएं, आप भी खाएं, अपने बच्चों को भी खिलाएं, राइट। और मेरी कोई ज़रूरत हो तो आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और मेरा चैनल देखते रहना, सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपका चाचा फौजी।